दोस्तों मैं हूं अभी पैसिफिक ओशन में और मैं आपको नज़ारा दिखाता हूं। शाम के अभी बज रहे हैं 6:30 और ये देखिए, ये बारिश हो रही है ना सामने, ये देखिए ये बारिश हो रही है ना, और ये देखिए यहाँ पे बारिश नहीं हो रही है ना। ओके, सो ये देखिए, सो यहाँ बारिश हो रही है, मीन्स यहाँ बारिश हो रही है, ये सामने बारिश नहीं हो रही है, और यहाँ पे भयंकर वाली हो रही है, ये देखिए, और यहाँ भी हो रही है, और हमारे सामने है, सामने बारिश जो है वो नहीं हो रही है। तो एक ही जगह पे 3 जगह बारिश हो रही है, 3 जगह नहीं हो रही है। सामने जो है वो बारिश नहीं हो रही है।